आजकल लोगों को स्वास्थ्य से जुड़ी कई समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, जिसमें से सूखी खांसी एक आम बीमारी बनती हुई नजर आ रही है। सूखी खांसी के कई कारण हो सकते हैं, जैसे वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, फ्लू, धूम्रपान या अन्य रोग जैसे अस्थमा, टीबी या फेफड़ों का कैंसर आदि। अगर आपको भी कई दिनों से सूखी खांसी आ रही है तो उसे नज़रअंदाज ना करें, बल्कि घरेलू नुस्खों की मदद से इसका इलाज करें। आज हम आपको सूखी खांसी के उपचार के लिए बहुत ही आसान घरेलू उपचार बताएंगे। सूखी खांसी को ठीक करने के लिए हल्दी एक बेहतरीन घरेलू इलाज है। इसके लिए आधा कप पानी उबालें और उसमें एक छोटा चम्मच हल्दी और एक छोटा चम्मच पिसी काली मिर्च को मिक्स करें। आप चाहें तो इसमें दालचीनी की एक छड़ी भी डाल सकते हैं। इसे उबालें और फिर इसे धीरे धीरे कर तब तक पिएं जब तक आराम ना मिल जाए।